दोस्तों, ये डिलीवरी बॉय इस लड़की को पार्सल देकर अचानक से बेहोश हो जाता है। तब लड़की अपने पार्सल को साइड में रखकर उसे उठाने लगती है। तब डिलीवरी बॉय पानी मांगता है। फिर लड़की पानी लाने चली जाती है कि तभी ये डिलीवरी बॉय जल्दी से उठकर अपने बैग से एक खाली बॉक्स निकालता है। फिर ये उस पार्सल को लेकर उसके जगह पर खाली बॉक्स रख देता है। तभी लड़की पानी लेकर चली आती है। फिर ये डिलीवरी बॉय पानी पीकर खड़ा हो जाता है। तो लड़की कहती है, अब आप ठीक तो है ना? तो डिलीवरी बॉय कहता है, हाँ मैं ठीक हूँ। फिर ये वहाँ से निकल जाता है। कुछ देर बाद जब ये लड़की अपना पार्सल खोल कर देखती है तो उसके अंदर कुछ नहीं होता। तभी इसका पति वह पार्सल लेकर आता है। आखिरकार इसे वह पार्सल मिला कैसे, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो। दरअसल जब डिलीवरी बॉय वहाँ से निकल रहे थे तभी ये एक दूसरे से टकराकर पार्सल को नीचे गिरा लिया था। फिर ये आदमी पार्सल में अपनी पत्नी का नाम देकर पार्सल को ले लिया था।